खांसी होने पर कौन सा फल नहीं खाना चाहिए? ए. केला, बी. सेब, सी. आम, डी. एवोकाडो। जवाब बताने से पहले मैं कुछ कहना चाहती हूँ। मैं बहुत मेहनत से वीडियो बनाती हूँ पर कोई मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं करता है, तो कर दो दोस्तों, बस एक क्लिक ही तो करना है। आपका सही जवाब है डी. एवोकाडो।